अंदर चल रहा है और स्टूडेंट बाहर आएंगे तब हम तो उनसे क्वेश्चन करेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इस समय एग्ज़ाम छूट गया है और हम जो है पूछते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन वहाँ आए थे और क्या क्या रहा। हाँ तो भैया आपने एग्ज़ाम दिया? एग्जाम मैंने दिया, मेरा थोड़ा पास था, तो कैसा रहा एग्ज़ाम आपका? एग्जाम सही रहा। पेपर का पैटर्न थोड़ा सा आसान था जो है। अच्छा, पैटर्न करंट का थोड़ा सा उन्होंने टफ बनाया था, बाकी पेपर एक बैलेंस पेपर था। अच्छा, करंट का थोड़ा टफ था। थोड़ा सा टफ था, मतलब बहुत नहीं, एक मॉडरेट लेवल का था। अच्छा जी, इधर ज़्यादा क्वेश्चन किस किस विषय से आए हैं? मेरे ख्याल से आइडिया तो यही है कि लगभग 50 के आसपास में जी क्या बोलते हैं, मैथ से है और रीजनिंग से है। अच्छा, मैथ से जो है 50 क्वेश्चन और रीजनिंग से, मतलब मैथ और रीजनिंग ज़्यादा आ रही है इसका मतलब। और 20 के आसपास में से मान के चलिए आप जनरल साइंस से। 30 में जो है इंसिडेंट 2-4 क्वेश्चन थे और थोड़ा सा डाटाबेस क्वेश्चन था और फिर बाकी करंट के क्वेश्चन। करंट उन्होंने ठीक ठाक मात्रा में दिया। करंट ठीक ठाक मात्रा में दिया हुआ था। तो आपके हिसाब से ओवरऑल कितने नंबर का आपने कर दिया होगा लगभग? मैंने 87 किया। 87 कर दिए आपने? हाँ, वो तो चलिए इतना भी कोशिश किया नहीं किया था। तो यहाँ देखा आपने भी दिया है एग्ज़ाम? अच्छा, आपने दिया है, तो आपने क्या रहा या 90 क्वेश्चन किए हैं आपने? तो हाँ भैया, एक्सक्यूज मी, तो आपने कोई ऐसा क्वेश्चन याद है जो वहाँ पर आया हो? साइंस का था एक, वो पीएच वैल्यूमान पूछ रहा था। अच्छा, इंटरेस्ट को नीला कर देता है, उसका पीएच। अच्छा भैया, ऐसा क्वेश्चन जो आपको याद हो वहाँ पूछा गया हो? जी, जैसे क्वेश्चन आया हुआ था कि भारत का जनसंख्या में कौन सा स्थान, बहुत ईजी क्वेश्चन, दूसरा स्थान है। और करंट में हरियाणा में शुरू की गई है। अच्छा अच्छा। और ये क्वेश्चन आया हुआ था मतलब परमीय संख्या वाले जो है भिन्न के जो है कि 3 क्वेश्चन थे, किसमें कितना ऐड करने पे होगा जो है। अच्छा अच्छा। और एक जनरल साइंस का क्वेश्चन आया हुआ था जो है कि किसमें जो है कौन सा अनुवांशिक नेचर जो है मतलब ट्रांसफर होता है। अच्छा जी, जनसंख्या से आ गया, एक अनुवांशिकी से आ गया, एक गोबंधन योजना से आ गया। और एक आया हुआ था कि 2017 में किसको जो है मिस इंडिया का अवार्ड मिला हुआ था जो है। अच्छा। और एक क्वेश्चन आए हुए थे, क्या बोलते हैं इसमें, टाइम एंड वर्क से करीब 3 क्वेश्चन थे जो है, लेकिन बहुत इजी थे। 5 पॉइंट क्वेश्चन के 2 क्वेश्चन थे जो है। अच्छा जी। और इसके क्या बोलते हैं कि एक आया हुआ था कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था जो है। अच्छा जी। और एक क्वेश्चन था गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था। अच्छा, अच्छी बात है। हाँ, तो मैम कैसा रहा आपका एग्ज़ाम? अच्छा रहा? कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो हम सॉल्व भी कर सकते थे, वैसे डेफिनेटली ज़्यादा तो अच्छा ही था। अच्छा, अच्छा था। तो कितने अटेम्प्ट कर दिया आपने? 17 कर दिए। अच्छा, किस सब्जेक्ट से ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए थे? मैथ से ज़्यादा आए हुए थे। और कहाँ से आए हुए थे, कुछ आइडिया? कोई क्वेश्चन याद हो आपको? पीजीआई मतलब कोड में दे रखा था। अच्छा, कोड में दे रखा था। कोडिंग का ओनली 1 दे रखा। अच्छा अच्छा। अच्छा, ऐसा भी है आजकल फिल्मों से भी क्वेश्चन आ रहा है, ऐसा भी कुछ था? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अच्छा, आज नहीं था, वैसे चल रहा है ये भी क्वेश्चन आ रहे नहीं, हैं। ऐसा हाँ, आइएगा मैम, आइए। चलिए ठीक है। मैथ रीजनिंग ज़्यादा थी। हाँ, और कितने अटेम्प्ट कर दिए लगभग? 89 किए मैंने। 89। हाँ, तो लगभग जो है जो एग्ज़ाम ओवरऑल आपका कैसा रहा? अच्छा रहा, बहुत अच्छा रहा। अच्छा रहा, बहुत अच्छा रहा। चलिए, और कोई क्वेश्चन जो आपको याद हो? मैथ्स के याद है, कुछ रीजनिंग के याद है, लेकिन अच्छा, अब बता तो सकते अच्छा, पता नहीं सकते। चलिए, कोई नहीं। एक पूछा अच्छी था, बात है। आप भी देखा है शायद? और कोई देना है? अच्छा, देना सब देकर आए हैं। सब देकर हुआ एग्ज़ाम हो गया? हाँ, हो गया। कैसा रहा? एग्जाम तो अच्छा था, बट टाइमिंग की प्रॉब्लम हो अच्छा, गई। टाइमिंग कम थी। हाँ, अच्छा, किस तरह के क्वेश्चन आए थे आप थोड़ा जैसे सा बताइए? प्लासी का युद्ध कैसे हुआ था, फिर मतलब 2017 में जो भी घटनाएं हुई उसको पूछा गया था। अच्छा अच्छा अच्छा। और किस सब्जेक्ट से ज़्यादा क्वेश्चन आए? ज़्यादा क्वेश्चन हिस्ट्री से आए हैं। हिस्ट्री से ज़्यादा आया ना? हिस्ट्री से ज़्यादा आए हैं। अच्छा, तो आपने कितने अटेम्प्ट कर दिए लगभग? 100 के 100। 100 के 100 मार दिए? 100 के 100 अच्छा जी, किए। बहुत हो, बहुत बढ़िया। एक्चुअली 2 साल तैयारी किए हैं। 92 कर रहे हैं, 92 कह रहे हैं आपने। तो आपको कुछ क्वेश्चन याद है एक जो वहाँ पर आया हो? अच्छा था। अच्छा, तो वहाँ पर किस टाइप के क्वेश्चन थे? कुछ रीजनिंग के थे। रीजनिंग के थे, मैथ के थे, रीजनिंग के थे ना? अच्छा, चलिए, बहुत अच्छा। और भैया आपने भी दे दिया एग्ज़ाम? अच्छा, कैसा रहा आपका एग्ज़ाम? ठीक ठाक रहा। ठीक ठाक रहा मतलब? अच्छा, कितने कर दिए अटेम्प्ट? 78 कर दिए, बहुत बढ़िया हो गया। देखिए, 100 करने से कुछ नहीं होता, लेकिन इसमें सही कितने हैं वो मेन होना चाहिए ना। हाँ, तो आपको कोई क्वेश्चन याद हो वहाँ? पूछा था क्या नाम, जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, अच्छा, कौन शुरू किया था? अच्छा जी, अच्छा। और किस सब्जेक्ट से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं? मतलब करंट से पूछ दिया था। करंट से पूछ लिया। भारतीय एयरफोर्स का प्रवक्ता कौन है? अच्छा, भारतीय एयरफोर्स का प्रवक्ता कौन है?
अच्छा, RBI की जनरल कौन है? RBI के? RBI उर्जित पटेल है मतलब। अच्छा, हाँ। इसमें फंसा के पूछा था मतलब 2 जुलाई 2018 तक कौन था। अच्छा, जबकि ये सब जाना कि जब से नोटबंदी हुई तब से ये उर्जित पटेल है। वर्क टाइम वाला भी पूछ लिया था। अच्छा, वर्क टाइम वाला क्वेश्चन, नल और टंकी वाला भी नल टंकी वर्क एंड वाला। टाइम से कम 5 क्वेश्चन पूछे थे। वर्क एंड टाइम से 5 क्वेश्चन पूछे थे। अच्छा जी। ये इस टंकी को 15 दिन में भरता है और 20 टंकी को 8 घंटे में भरता है। इस तरह के मतलब बढ़िया बजा के कई क्वेश्चन पूछे थे। 5 क्वेश्चन मैथ के 5 क्वेश्चन थे। वर्क टाइम वाला। वर्क टाइम, प्रॉफिट एंड लॉस से 3 क्वेश्चन थे। प्रॉफिट एंड लॉस से भी 3 क्वेश्चन थे। अच्छा, तो ये पैटर्न एरिया है। सबसे आगे पूछा था, एक क्वेश्चन गलत ही दे दिया था। मतलब हाँ, वही पूछना चाहिए पानीपत था। का लड़ाई वाला। अच्छा, क्वेश्चन गलत भी दे रहा है इसमें। आंसर गलत दिया था। अच्छा, आंसर मतलब ऑप्शन जो है वो गलत दिया था। ऑप्शन गलत दिया हुआ था। तो वो पूरा क्वेश्चन क्या था, थोड़ा सा बताएं। मतलब मुझे पानीपत का लड़ाई कब लड़ा गया था? पानीपत नहीं था, हल्दी घाटी का क्वेश्चन था। पानी नहीं, प्लासी था। प्लासी का युद्ध था, वो ऑप्शन बता रहे हैं, कुछ गलत दिया हुआ। हाँ, इसमें क्वेश्चन आ रहे हैं, क्वेश्चन आ रहे हैं तो जो थोड़े से गलत हैं इसमें के, कई बार हमने देखा है। हाँ, तो ओवरऑल आपका सबका बढ़िया हुआ। चलिए, अच्छी बात है, बेस्ट ऑफ लक। चलिए भैया। ये मतलब शासन बहुत ज़्यादा सख्त है, मतलब बच्चों पे चेकिंग ज़्यादा हो रही है। अभी देखिए हमारा ये सर जो था यहाँ पे कुछ मोनो लगा हुआ था। अच्छा। इन्होंने इसको निकलवा दिया, कैंची से काट दिया। अच्छा जी, तो ये देखा इस समय ये जो देखिए, है। हाँ ऐसा ही मोनो था, इसको अच्छा। इन्होंने कैंची से काट दिया। इसमें बताओ शक करने वाली क्या बात थी? हाँ, तो ये बताया जा रहा है कि ये इस बार जो है सख्ती ज़्यादा है एग्ज़ाम में। जो यहाँ पर टी शर्ट पे या शर्ट पे लोगो लगा होता है वो भी काट दिया जा रहा है। तो बहुत ज़्यादा प्रशासन सख्त है इस समय एग्ज़ाम को लेकर। ग्रुप इसमें से कहीं से भी नकल की कोई गुंजाइश नहीं है। बेल्ट, जूता, मोजा, यहाँ तक पैंट तक निकलवा दिया गया। पैंट तक निकलवा दिया पैंट गया। तक निकलवा दिया गया। अच्छी बात है। और अरे मतलब यही है कि मतलब जो है वो किसी प्रकार का कागज वगैरह। अच्छा, कागज पैसा चलाऊँ कुछ नहीं, एक आप तुम्हारा प्रूफ है। अच्छा जी, तो अंदर देखा आपने कोई भी चीज़ नहीं लेके जानी दी जा रही है जिससे कि उनको परेशानी हो, या फिर कोई भी इस तरीके का चीज़ नहीं लेके अंदर जाना। ना अगल बगल देखने दिया जा रहा कि मतलब उधर हम देख लें। हाँ, तो एग्ज़ाम का मतलब ही यही होता है वैसे तो, कहीं देखें ना, अपने ऊपर ध्यान। किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं और मैथ से भी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन। एक्चुअली क्या है, इतना दूर सेंटर बना दिया है, बच्चों को बहुत परेशानी हो रही है। इतने दूर से फैजाबाद से आए हैं, यहाँ रहने की व्यवस्था नहीं है, मतलब कि कहीं रुक जाए। स्टेशन पे रात में मच्छर बहुत काट रही है। हाँ, तो ये देखा आपने कि सेंटर बहुत दूर डाला है। बता रहे हैं कि हम बहुत दूर से आए, फैजाबाद से आए हैं। हाँ, तो बहुत ज़्यादा वहाँ से आने में 1000 रुपये खर्चा बढ़ गया। अभी खाना पीना खाएंगे फिर जाएंगे। केंद्र की वैकेंसी जो एग्जाम सेंटर है वो काफी दूर डाल रहे और हाँ, हैं। फीस रिफंड करने के लिए बोला गया, अगर रिफंड हो जाएगा तो अच्छी बात है। अच्छा जी। हाँ, तो ये बता रहे हैं कि बहुत दूर से आए हैं, खर्चा ज़्यादा हो रहा है, और फीस रिफंड के लिए भी कह रहे हैं कि बोला गया है हो जाएगा तो अच्छी बात है। हाँ, हम भी यही चाहेंगे कि हो जाए रिफंड तो ज़्यादा बेहतर है। परेशानी हो गया, अभी तक नहाई तक नहीं है। बताइए हमारी शक्ल किस तरह दिख रही है। और नींद हमको आ रही थी एग्जाम के समय, नहाए नहीं है। मतलब नींद आ रही है तो नहाए नहीं थे। एग्जाम देने आगे पहली बार ऐसा हुआ है। नहीं, अभी कभी भी एग्जाम देने जाते हैं नहा के पूजा करके आते हैं। और एक्चुअली बताइए, हमने ब्रेसलेट पहना था, मतलब रक्षाबंधन था। अच्छा जी। बहन का प्यार था, उसको भी इन्होंने कटवा दिया कहीं से। अब इसमें हम चीटिंग करने वाली क्या बात थी जो इन्होंने कटवा दिया, ये प्रॉब्लम थी। यहाँ तक गर्ल्स के नाक के, कान के, पैर के, मतलब बिंदी वगैरह सब निकलवा दिया इन्होंने। मतलब गले में कोई माला तक नहीं। लेडीज पे भी बहुत ज़्यादा सख्ती हो रही है, लड़कियों पर। उनके गले की अंगूठी और बिंदी तक सारी चीज़ें निकाल दी जा रही हैं। जो शादीशुदा महिला हैं उनके लिए तो बहुत समस्या आ रही है। उनके जो ब्रेसलेट है, चूड़ी है, जो भी पैर रखा, खास का मंगलसूत्र भी पति का निशानी होता है, उसको इन लोगों ने। मेरे जेब में 2-3 रखे हैं अभी, जिनके महिला मतलब कि मंगलसूत्र जो हिंदुस्तान में जिसको बहुत ज़्यादा वैल्यू दी जाती है हिंदू धर्म में, तो उस मंगलसूत्र को भी निकलवा दिया जा रहा है। ये ऐसा बता रहे हैं सब लोग। यहाँ पर बहुत ज़्यादा शक्ति है इस समय एग्ज़ाम में। ये सेंटर जो है वो MIT है, मुरादाबाद यूनिवर्सिटी।